हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू शॉर्ट्स। और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। और हम इसके अंदर लैंग्स बनाने जा रहे हैं, मतलब फेफड़े बनाने जा रहे हैं। किसी के लिए प्रोजेक्ट चाहिए तो प्रोजेक्ट भी बन जाएगा इससे। और हमारे एसके गैजेट मैन चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब करना मत भूलना और अच्छी से अच्छी वीडियो देखना। हेलो गाइज, अब इसके अंदर हम ये गुब्बारे लगाएंगे। और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और एसके गैजेट मैन को सब्सक्राइब कर लेना। और इसके अंदर पीछे ये गुब्बारे लगे तो गुब्बारे से भी हो जाएगा। और ये हमारे लेंस